हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शशांक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल सिंक विथ मी। आज हम बात करेंगे कैसे एक डिजिटल स्टोरेज ऑसिलोस्कोप को रिपेयर करते हैं। तो चलिए आज एक डिजिटल ऑसिलोस्कोप को रिपेयर कर लेते हैं। यह है एक 40 मेगाहर्ट्ज डिजिटल स्टोरेज ऑसिलोस्कोप। चलिए देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। ऑन करते हैं पहले। टर्निंग ऑन। ये बूटिंग हो रहा है। ओह, बूटिंग होते होते ये ऑफ हो गया है। यही है इसका प्रॉब्लम। चलिए अभी देखते हैं। इस पे पहले पावर स्विच को ऑफ करते हैं। केबल को प्लग आउट करते हैं। यह है इसका टर्न ऑफ स्विच। इसको पुल करते हैं वायर का मदद से। अभी इसका स्क्रू को रिमूव करना है। इसके लिए चाहिए एलन की। यहाँ पे 5 स्क्रू है, तो एक एक करके 5 स्क्रू रिमूव कर लिया। ये है इसका इनसाइड। यहाँ पे टोटल 3 पीसीबी है। ये छोटा वाला पीसीबी जो है ये है पावर सप्लाई के लिए। ये है मेन कंट्रोल पीसीबी और इसका नीचे एक पीसीबी है, ये डिस्प्ले के लिए। तो डिस्प्ले तो आ रहा था, तो डिस्प्ले में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। हो सकता है इसका पावर सप्लाई में प्रॉब्लम है। ये है इसका पावर सप्लाई पीसीबी। पहले हम पावर सप्लाई पीसीबी को चेक कर लेते हैं। पहले कनेक्शन को रिमूव करते हैं। ये कनेक्शन मेन पावर सप्लाई है कंट्रोल पीसीबी के लिए। तो पहले इस कनेक्टर को रिमूव करते हैं। ये है ग्राउंड कनेक्शन, इसको रिमूव कर लेते हैं। ये पावर सप्लाई है डिस्प्ले पीसीबी के लिए, इसको भी रिमूव कर लेते हैं। अभी एलन की का मदद से सारा स्क्रू रिमूव कर देते हैं। एक एक करके सारा स्क्रू खोल दिया, पीसीबी बाहर आ गया। ये है इसका इनपुट कैपेसिटर। ये 350 वोल्ट तक चार्ज रह सकता है। इसलिए पहला काम है इस कैपेसिटर को डिस्चार्ज करना। तो चलिए इसको डिस्चार्ज करते हैं। पहले इसको डिस्चार्ज करने के लिए सोल्डरिंग आयरन का इनपुट केबल को कैपेसिटर का अक्रॉस में कनेक्ट करता है। उसके बाद इसको पोलैरिटी चेंज करके फिर से कनेक्ट करता है, तो ये डिस्चार्ज हो जाएगा। ये थोड़ा होल्ड कीजिए। तो अभी ये डिस्चार्ज हो गया। ये एक फ्लाई बैक कन्वर्टर है। इसका इनपुट यहाँ से आ रहा है। ये है एसी मेन सॉकेट। तो एसी सप्लाई यहाँ पे कनेक्ट होता है। इसके बाद एक फ्यूज के थ्रू ये रेक्टिफायर में पहुँचता है। ये रेक्टिफायर यहाँ पे है, देख सकते हैं। ये 4 डायोड, ये रेक्टिफायर है। रेक्टिफायर के बाद ये जाता है कैपेसिटर में फिल्टरिंग के लिए। इसके बाद ये प्योर डीसी जाता है फ्लाई बैक कन्वर्टर का इनपुट में। तो ये फ्लाई बैक कन्वर्टर यहाँ पे ये है फ्लाई बैक ट्रांसफार्मर और ये है फ्लाई बैक ट्रांसफार्मर फ्लाई बैक कन्वर्टर का स्विच। एक्चुअली ये एक कॉम्पैक्ट डिवाइस है। इसमें एक मॉसफेट है और मॉसफेट के साथ इसका कंट्रोल भी यहाँ पे है। ये दिस पार्ट यहाँ पे ये जो है ये आउटपुट साइड है और इधर इस साइड ये है इनपुट। तो इनपुट पहले पावर सॉकेट, देन दिस ऑन ऑफ स्विच, देन फ्यूज,
रेक्टिफायर, कैपेसिटर के अक्रॉस में ये फिल्टर होने के बाद अप्रॉक्सीमेट 315 वोल्ट्स मिलता है यहाँ पे। तो ये वोल्टेज जाता है एज ए कन्वर्टर इनपुट। कन्वर्टर आउटपुट जो है ये यहाँ पे बहुत सारा सप्लाई, मल्टीलेवल सप्लाई है, तो अच्छे से देख सकते हैं। तो पहले हम चेक करते हैं फ्यूज को। यहाँ पे एक फ्यूज है, देख सकते हैं यहाँ पे। तो ये फ्यूज, जैसे पहले मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड में रखना है, उसके बाद फ्यूज का दो एंड में टच करना है। तो ये शॉर्ट दिख रहा है, मतलब फ्यूज ठीक है। इसके बाद एक डिवाइस है यहाँ पे NTC, ये भी सीरीज में होता है, ये भी शॉर्ट होना चाहिए। तो ये शॉर्ट है, इसका मतलब ये ठीक है। अभी हम चेक करते हैं ये रेक्टिफाइड डायोड्स को। ये यहाँ पे 4 डायोड है, आप देख सकते हैं 1 2 3 4। तो ये 4 डायोड फुल रिस्पॉन्स दिया है। तो इसको हम चेक करते हैं। इसको चेक करने के लिए आपको ये मल्टीमीटर को डायोड मोड में रखना है। चेंज कर दिया, ये डायोड मोड में हो गया। अभी देखिए इसको चेक करते हैं। पहले रेड प्रोब को एनोड में लगाता है और ब्लैक को कैथोड में। तो ये शो कर रहे गुड। कोई मीटर में ये केवल वोल्टेज शो करता है। ये है जंक्शन वोल्टेज, 0.574 इज शोइंग, ये है जंक्शन वोल्टेज। तो कोई मल्टीमीटर केवल ये जंक्शन वोल्टेज शो करता है। तो फॉरवर्ड बायस में ये अगर 0.5 का आसपास है, 0.5, 0.4, 0.3, तो ये ओके है। बट रिवर्स बायस में ये इनफाइनाइट दिखाएगा, ये ओपन दिखाएगा। कोई भी मल्टीमीटर में ये ओपन दिखाएगा, मतलब ये डायोड ठीक है। इसके बाद दूसरा डायोड ये फॉरवर्ड बायस में दिखा रहा है गुड, रिवर्स ये दूसरा और एक डायोड ये रिवर्स बायस में है, ओपन दिखा रहा है, मतलब ठीक है। ये फोर्थ डायोड अभी ये रिवर्स बायस में है, देखिए ये ओपन, मतलब ठीक है। और फॉरवर्ड बायसिंग में, फॉरवर्ड में ये 0.5 वोल्ट जंक्शन वो दिखा रहा है, मतलब ये रेक्टिफायर ब्लॉक ठीक है। इसके बाद हमको चेक करना है ये कैपेसिटर। ये कैपेसिटर बिल्कुल शॉर्ट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये शॉर्ट नहीं दिखाएगा, तो इसके और रेजिस्टेंस मोड में चेक कर सकते। रेजिस्टेंस वैल्यू इंक्रीज हो रहा है, मतलब कैपेसिटर ठीक है। अभी इस कंट्रोल स्विच को चेक करता है। इसका 6 टर्मिनल्स है। ये है टर्मिनल 1 2 3 and 4 5 एंड लास्ट वन इज 6। इसको डायोड मोड में चेक करते हैं। देखिए ये डायोड मोड में है मल्टीमीटर। अभी ये शॉर्ट नहीं होना चाहिए। सम पिन इज शोइंग गुड, सम पिन इज शोइंग शॉर्ट। देखिए ये शॉर्ट शो कर रहा है, मतलब ये खराब है, ये खराब हो गया। तो चलिए पहले इसको रिप्लेस करते हैं। इसको रिप्लेस करने के बाद बाकी कंपोनेंट चेक करेंगे, क्योंकि इसके वजह से बाकी कंपोनेंट भी फॉल्ट दिखा सकता है। तो चलिए इसको रिप्लेस कर लेते हैं पहले। ये है TOP 244। तो इसको रिमूव करने के पहले इसका एक क्लिप है, यहाँ पे इसको इंस्टॉल करना है। इसको खोल देते हैं, एक क्लिप को खोल देते हैं। ये आपको ट्विजर का मदद लेना पड़ेगा, ट्विजर से ये खोल देते हैं। क्लिप ये खोल गया। ये क्लिप, ये होल्डिंग क्लिप, इसको पहले खोलना है। इसको खोलने के बाद ये मॉसफेट और ये जो TOP 244
ये देखिए ये हीट सिंक से अलग हो गया। अभी हम इसको डिसोल्डरिंग करते हैं। चलिए अभी इसको रिमूव करते हैं। तो इसके लिए ये पहले थोड़ा सा सोल्डर लगा लीजिए। तो ये जब मेल्ट हो जाएगा तो ये पम्प सकता है। खोल गया। उसके बाद इसका सेकंड पिन ऐसे 1 बाय 1 सारी पिन को खोलना है। सारी पिन को डिसोल्डरिंग करना है। तो ये भी हो गया। बाकी रह गया ये 3। तो ये तीनों को खोलने के लिए एक साथ भी खोल सकते हैं। इसको ऐसे इसको हॉट करना है। उसके बाद इस साइड से एक ट्विजर का मदद से इसको पुल करना है। देखिए निकल गया, आ गया बाहर। तो ये रिमूव हो गया। अभी इसको थोड़ा सा क्लीन कर देते हैं। ये भी डिसोल्डरिंग पंप का मदद से जैसे इसको स्टार्ट करना है। मेल्टेड शॉट है, इसको हो गया। देखिए पूरा क्लीन हो गया। यह है पुराना वाला डिवाइस EOP 244YN। इसको अभी हम रिप्लेस करेंगे। यह है नया वाला। इसके पहले इसको हम थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं। यह है इंटरनल डायग्राम ऑफ EOP 244। देखिए यहाँ पे एक मॉसफेट है। तो यह है पावर मॉसफेट। इसका ड्रेन टर्मिनल कनेक्टेड है पिन नंबर 6 के साथ। यहाँ पे देख सकते हैं ये जो लास्ट वाला पिन है 6, ये है ड्रेन टर्मिनल। और पिन नंबर 4 ये जो है ये है ग्राउंड और सोर्स टर्मिनल। तो ये ग्राउंड के साथ कनेक्टेड है। इसका गेट कंट्रोलर के साथ कनेक्टेड है, इंटरनल कनेक्टेड है। यहाँ पे टर्मिनल नहीं है। तो बाकी जो 4 टर्मिनल ये है, टर्मिनल 1, 3, 2 एंड 5, ये सब टर्मिनल कंट्रोल टर्मिनल है। तो ये किस लिए है? देखिए टर्मिनल 1 में सी मार्क है, ये है कंट्रोल टर्मिनल। कंट्रोल टर्मिनल ये एरर एम्पलीफायर इनपुट, ये आउटपुट फीडबैक को यहाँ पे लगाता है। आउटपुट करंट फीडबैक एंड वोल्टेज फीडबैक से ये कंट्रोलर को कंट्रोल करते हैं। उसके बाद देखिए टर्मिनल 3 है एक्सटर्नल करंट लिमिटर। तो यह पे एक्सटर्नल वोल्टेज को देके इस कन्वर्टर का करंट लिमिट कर सकता है। मतलब कितना ज़्यादा करंट ये सप्लाई करेगा। तो ये लिमिटेशन आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए लाइन सेंस क्या होता है? लाइन सेंस है तो इसका जो इनपुट वोल्टेज जो कैपेसिटर का अप्रॉक्स में हम मेज़र किया 300 के आसपास, तो वो वोल्टेज को सेंस करता है। तो उसको ये डायरेक्टली ये कनेक्टेड नहीं होता है, ये कनेक्टेड होता है एक वोल्टेज डिवाइडर सर्किट के थ्रू।
जिससे है इस टर्मिनल में बहुत ही कम वोल्टेज जाता है, लेकिन ये सेंस कर लेता है जो इनपुट वोल्टेज है उसको। तो इनपुट वोल्टेज को ये ज़रूरी होता है ये कितना वोल्ट तक काम करेगा, मतलब लो साइड में कितना काम करेगा, हायर साइड में कितना। तो ये कट ऑफ सेंसिंग के लिए ये इनपुट लाइन सेंसर जरूरी है। इसके बाद फ्रीक्वेंसी, ये है इसका क्लॉक फ्रीक्वेंसी। यहाँ से आप क्लॉक फ्रीक्वेंसी टैप कर सकते हैं। इस आईसी का जो क्लॉक फ्रीक्वेंसी है ये यहाँ से टैप कर सकते हैं, लेकिन इस सर्किट में ये हम यूज में नहीं ले रहे थे, इसलिए ये टर्मिनल 5 और 4 दोनों यहाँ पे ग्राउंडेड है। चलिए हम अभी इस नया डिवाइस को इंस्टॉल करते हैं। तो इसके लिए एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, इसको इंसुलेशन पेपर देना है। ये है इसका बैक साइड में जो हीट सिंक है, इसके साथ ये इंसुलेशन देना है। तो ये कंपोनेंट के पीछे ये इंसुलेशन, उसके बाद हीट सिंक कनेक्शन। तो चलिए इसको इसका स्लॉट में इंसर्ट करते हैं। तो इसको चला जाएगा। अब इसको ये फिक्स हो गया, देखिए एक क्लिप भी लगा दिया, ये क्लिप, ये होल्डिंग क्लिप लगा दिया। इसके बाद इस साइड में जो इसका पिन है ये इनको सोल्डरिंग करना है। तो इसके लिए थोड़ा इसको एडजस्ट। चलिए अभी इसको सोल्डरिंग कर लेते हैं। इसके बाद ये टर्मिनल्स, तो ये सोल्डरिंग थोड़ा फास्ट करना है क्योंकि ज़्यादा टेम्परेचर में कंट्रोलर ख़राब हो सकता है। तो ध्यान में रखें ये बहुत फास्ट सोल्डरिंग करना, ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है इसमें। एक पिन सोल्डरिंग करने के बाद इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए टाइम दीजिए। इसके बाद फिर दूसरा टर्मिनल सोल्डर करिए। थोड़ा सा टाइम दीजिए। ये हो गया। अब इसको थोड़ा क्लीन कर लेते हैं। हो गया। अभी मल्टीमीटर से अभी हम बाकी कंपोनेंट को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे 2 ट्रांजिस्टर हैं, ये बोर्ड शो कर रहा है, ये भी ठीक है, ये भी तो ये सब कंपोनेंट ठीक है। अभी ये भी बोर्ड शो कर रहा है। गुड। तो हम लगभग सारी कंपोनेंट चेक कर लिए।
तो फिर जेनर है, ये ओपन दिखाएगा। तो ये जेनर भी ठीक है। तो हम लगभग सारी कंपोनेंट यहाँ पे चेक कर लिया। इस ट्रांसफार्मर, ये ऑप्टो कपलर को देख लेते हैं। देखिए ये है इसका रिवर्स वायस, गुड। ये ऑप्टो कपलर सेकेंडरी शुड ओपन। ये एक ऑप्टो कपलर है ये। हर कंपोनेंट ठीक ही लग रहा है। तो अभी चेक करते हैं। अभी हम पीसीबी को रीइंस्टॉल करते हैं। सो मेन पीसीबी का सप्लाई, ये है जैसी अर्थिंग, ये है डिस्प्ले बोर्ड पे सप्लाई। ओके, तो ये कनेक्शन हो गया। अभी हम पावर देते हैं। पावर दे के देखते हैं ये काम करता है कि नहीं। पहले क्लोज करने के लिए पहले हम टेस्ट कर लेंगे उसको। पावर स्विच को ऑन करना है। ये ऑन हो गया। फिर ये बूटिंग होने के लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए। ऑसिलोस्कोप ऑन हो गया। तो अभी देखते चैनल। तो अभी ये ऑसिलोस्कोप ठीक से काम कर रहा है। तो ये रिपेयर हो गया। चलिए अभी इसको क्लोज करते हैं। तो ये है इसका ढक्कन। इसको लगा देते हैं। इसके बाद जो इसका पावर स्विच को लगाते हैं। तो देखिए ये ऑन हो गया। ये इसके कंट्रोल पैनल। सो अब मैं इसको प्रोब कनेक्ट करते हैं। तो ये कनेक्शन हो गया। उसके बाद ये प्रोब चेक पॉइंट, ऑटो सेट। देखिए ये बिल्कुल सही से काम कर रहा है। ये सैंपल स्क्वायर है। इट्स वर्किंग वेरी सेटिस्फैक्टरी नाउ। देखिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आप अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब नाउ। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माय चैनल।